कांग्रेस में मुखर होने लगी गांधी नेहरू परिवार के खिलाफ आवाज। बार बार की बगावत से मिल रहे सियासी संकेत। 2024 से पहले पार्टी के रूपांतरण की हो रही तैयारी। नमस्कार, आजाद सिपाही विशेष में आपका स्वागत है। मैं हूं राकेश सिंह। देश की सबसे पुरानी और दिल्ली की सत्ता पर करीब 6 दशकों तक शासन करने वाली कांग्रेस पार्टी इस समय अपने सबसे बुरे दौर ही नहीं, सबसे चुनौतीपूर्ण दौर से गुजर रही है। पार्टी के भीतर रह रहकर ऐसी आवाजें सुनाई देने लगी हैं जिन्हें सियासत की भाषा में बगावती कहा जाता है। हाल के दिनों में ये आवाज उस दरवाजे तक पहुंच गई जिसे कांग्रेस का पहला और अंतिम द्वार कहा जाता है। 2014 के चुनाव में मिली पराजय के बाद से लगातार इस तरह की आवाजों का सामना कर रही कांग्रेस में इससे पहले कभी भी गांधी नेहरू परिवार की नेतृत्व क्षमता और आस्था पर सवाल नहीं उठाए गए थे, लेकिन अब ये परिवार भी निशाने पर लिया जाने लगा है। ये कांग्रेस के इतिहास में एक नया अध्याय है और इसके दूरगामी राजनीतिक परिणाम भी निकलने स्वाभाविक हैं। महाराष्ट्र में शिवसेना के साथ मिलकर सरकार बनाने के फैसले के बाद पार्टी नेतृत्व के कई दूसरे फैसलों का पार्टी के भीतर विरोध किया जाने लगा है। इसे पार्टी के भीतर गांधी नेहरू परिवार के भीतर के प्रभाव के छींचते जाने का संकेत भी माना जा सकता है, क्योंकि कांग्रेस के भीतर इस परिवार के फैसले का विरोध करने का ये पहला अवसर है। इसके बाद जो पहला स्वाभाविक सवाल उठता है वो ये है कि क्या ये कांग्रेस के रूपांतरण की शुरुआत है और 2024 से पहले पार्टी गांधी नेहरू परिवार की छाया से मुक्त होकर जनता के सामने आएगी। कांग्रेस के भीतर पैदा हुए उथल पुथल की पृष्ठभूमि में उसके भावी स्वरूप का आकलन करती आजाद सिपाही ब्यूरो की खास रिपोर्ट। शुक्रवार 11 सितंबर की देर शाम जब खबरों का प्राइम टाइम आवर यानी रात के 9 से 10 का समय बीत चुका था, तब कांग्रेस ने शीर्ष स्तर पर बदलाव की आधिकारिक घोषणा की। इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के विकास के बाद दुनिया के लगभग सभी देशों में तमाम बड़े फैसले इस 1 घंटे के पहले लिए जाने की परंपरा सी बन गई है ताकि उन फैसलों का पता तत्काल चल सके। 2019 तक कांग्रेस भी इस परंपरा को ही मानती थी, लेकिन पार्टी के कुछ बड़े फैसले अब रात 10 बजे के बाद घोषित होने लगे हैं। यानी पार्टी अब खबरों के उस महत्वपूर्ण घंटे से बाहर निकल गई है। बहरहाल कांग्रेस ने अपनी कार्य समिति का पुनर्गठन किया और संगठन में बड़े फेरबदल किए। इन बदलावों से एक संकेत ये मिला कि पार्टी बड़े बदलाव के दौर में प्रवेश करने का दबाव झेल रही है। कांग्रेस के भीतर के इस बदलाव का आशय समझने के लिए थोड़ा पीछे चलना होगा। कोरोना संकट की शुरुआत में कांग्रेस के हाथ से मध्य प्रदेश की सत्ता चली गई। ज्योतिरादित्य सिंधिया की बगावत ने कमलनाथ को सत्ता से दूर कर दिया। कांग्रेस का शीर्ष नेतृत्व गांधी नेहरू परिवार इस पूरे घटनाक्रम का मौन दर्शक बना रहा, लेकिन पार्टी के भीतर एक हलचल जरूर पैदा हो गई। इसके बाद राजस्थान में सचिन पायलट ने करीब 2 महीने तक अशोक गहलोत सरकार को संकट में डाल कर रखा। गांधी परिवार के बेहद करीबी माने जाने वाले सचिन पायलट बाद में खैर वापस आ गए, लेकिन पार्टी के भीतर ये सवाल जरूर खड़ा कर गए कि पार्टी को एक बड़े बदलाव की जरूरत है। राजस्थान प्रकरण के बाद गुलाम नबी आजाद और कपिल सिब्बल सरीखे पार्टी के 23 नेताओं ने कांग्रेस में नेतृत्व परिवर्तन की मांग उठाकर सचिन पायलट के सवाल को हवा दे दी। कार्य समिति की बैठक में इस मांग पर विचार किया गया, लेकिन कोई नतीजा नहीं निकला। पार्टी की अंदरूनी स्थिति उस समय कुछ और बिगड़ गई जब उत्तर प्रदेश में पार्टी के 9 निष्कासित नेताओं ने सोनिया गांधी को पत्र लिखकर अपने निष्कासन को चुनौती दी और सीधे सीधे प्रियंका गांधी पर निशाना साधा। कांग्रेस के 135 साल के इतिहास में ये पहला मौका था जब पहले केंद्रीय नेताओं ने और फिर प्रादेशिक स्तर के नेताओं ने गांधी परिवार को सवालों के घेरे में ले लिया। राजस्थान संकट और पत्र प्रकरण से बुरी तरह घिरे कांग्रेस नेतृत्व ने कार्य समिति में बदलाव की कवायद पूरी की और गुलाम नबी आजाद को महासचिव पद से हटा दिया। उनके अतिरिक्त सचिन पायलट और मनीष तिवारी को कार्य समिति में जगह नहीं दी गई, जबकि मुकुल वासनिक का कद छोटा कर दिया गया। दूसरी तरफ प्रियंका गांधी को पूरे उत्तर प्रदेश का प्रभारी बना दिया गया।
इस बदलाव के बाद से लगातार ये सवाल उठाया जा रहा है कि कांग्रेस का शीर्ष नेतृत्व वर्तमान राजनीतिक हालात के आगे सरेंडर कर चुका है। कपिल सिब्बल ने तो यहाँ तक कह दिया है कि यदि पार्टी की यही कार्यशैली है तो फिर पार्टी संविधान में चुनाव की जगह मनोनयन को स्थान दे दिया जाना चाहिए। सिब्बल उन कांग्रेसियों में शामिल हैं जिन्होंने नए अध्यक्ष के चुनाव की जरूरत बताते हुए सोनिया गांधी को पिछले महीने पत्र लिखा था। कांग्रेस के भीतर मची खलबली की पृष्ठभूमि यही है। इन सभी प्रकरणों से साफ हो गया है कि कांग्रेस का एक बड़ा तबका गांधी नेहरू परिवार की छाया से बाहर आकर पार्टी को नया स्वरूप देने के पक्ष में है। बिहार चुनाव के बाद इस दिशा में यदि बड़ा सियासी कदम कांग्रेस के भीतर से उठता दिखे तो इसमें किसी को आश्चर्य नहीं होना चाहिए। वैसे बिहार में अगले 2 महीने में होने वाले विधानसभा चुनाव में कांग्रेस पहले से ही पिछली सीट पर है और उसे किसी बड़ी कामयाबी की उम्मीद भी नहीं है, लेकिन उसके भीतर उठे ज्वार ने कांग्रेसियों को नया रास्ता जरूर दिखा दिया है। इसके साथ ही ये भी कहा जा सकता है कि कांग्रेस तेजी से उस रास्ते पर आगे बढ़ रही है जिसे रूपांतरण कहते हैं। ये रूपांतरण केवल पार्टी के बाहरी आवरण में नहीं होगा बल्कि इस बार इसके भीतर भी परिवर्तन हो सकता है। ये बदलाव 2024 के आम चुनावों से पहले पूरा हो सकता है और यदि कांग्रेस खुद को गांधी नेहरू परिवार की छाया से निकलकर नया स्वरूप अख्तियार कर लेती है तो ये पीवी नरसिंह राव युग की वापसी होगी जिसने राजीव गांधी की मौत के बाद पार्टी को नई ऊंचाई पर पहुंचाया था। सोनिया गांधी और राहुल गांधी बेशक पार्टी के केंद्र में बने रह सकते हैं, लेकिन आज जिस दौर में कांग्रेस है उससे तो ये साफ हो गया है कि पार्टी उनकी पकड़ से छूटने के लिए छटपटा रही है। अब ये देखना दिलचस्प होगा कि कांग्रेस कौन सा रास्ता चुनती है। खुद को बदलकर नए रूप में जनता के सामने आने का रास्ता उसे सुनहरे भविष्य की ओर ले जा सकता है, जबकि दूसरे रास्ते पर उसके सामने तिल तिल कर खत्म होने की ही अधिक संभावना है। आजाद सिपाही में अभी इतना ही। खबरों की और भी अधिक जानकारी के लिए आप पढ़ते रहिए अपना लोकप्रिय दैनिक अखबार आजाद सिपाही। आप हमारे इस YouTube चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। आप हमारे Facebook पेज को भी जरूर लाइक करें। जुड़े रहिए आजाद सिपाही के साथ। धन्यवाद।